अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर चैनल। आज की रेसिपी है चिकन समोसा। इसके लिए आपको चाहिए 400 ग्राम चिकन का कीमा, 2 टेबलस्पून धनिया, 1 टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, 1 भरा प्याज, हाफ़ टी स्पून नमक, हाफ़ टी स्पून सफ़ेद ज़ीरा, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर, 1 टीस्पून सोया सॉस, 1 टीस्पून विनेगर और समोसा की पट्टी। अभी हम चिकन तैयार करेंगे। उसके लिए हम सबसे पहले 2 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे पैन में। अब हम पैन में चिकन डालेंगे। अभी हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। जब चिकन का पानी ड्राई हो जाए तो उसमें बाकी मसाले डाल दें और साथ विनेगर भी डाल दें। इसको अच्छी तरह मिक्स कर दें। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसमें प्याज डाल दें। अब हम इसमें सोया सॉस डाल देंगे। वाह, सोया सॉस डाल के क्या स्मेल है ये। अगर आप चाहें तो इसमें हाफ़ टी स्पून चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। लास्टली हम इसमें धनिया डालेंगे।
धनिया को अच्छी तरह मिक्स करके फ्लेम ऑफ करते हैं। अब हम समोसे तैयार करेंगे। सरफेस पे जिसमें आपने समोसे बनाने हैं उसके ऊपर ऑयल लगाएं ताकि समोसे की पट्टी चिपके ना। सबसे पहले अपने हाथों में पानी लगाएं, फिर एक स्लाइस उठाएं और ऐसे कॉर्नर से समोसा पट्टी पकड़ के उसको टर्न कर दें। ऐसे ट्रायंगल बन जाएगा समोसे पट्टी का। और अभी इसकी फिलिंग करते हैं। जब फिलिंग हो जाए तो उसको ऐसे ऊपर से बंद कर दें और उस पर पानी लगा दें। पानी लगाने से समोसे की पट्टी चिपक जाती है। और ये हमारा समोसा बन गया। ये मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ। इसको ऐसे ट्रायंगल बना दें, नीचे कॉर्नर को बंद कर दें और 1 टेबलस्पून उसके अंदर फिलिंग कर दें। ओवर फिल नहीं करना वरना फिलिंग बाहर निकल आएगी। अभी इसको पानी लगा के बंद कर देंगे और बाकी इस शीट पे भी पानी लगा के उसको फोल्ड कर देंगे। टाइम टू फ्राई। जब समोसा का ऐसे लाइट पिंक कलर हो जाए तो उनको निकाल दें। वन भरा प्याज नहीं, इधर आना चाहिए। 1 टीस्पून 1 टीस्पून विनेगर और समोसा की पत्ती। 1 टीस्पून लहसुन। ओए होए क्या स्मेल आ रही है, मज़ा ही आ गया। स्मेल के लिए मेरा पेट भरे। ऐसी 4 फिंगर्स रखी हैं। टेढ़ा रखो, फिर इसको ऐसे काट दो। ठीक है, ये कोना टाइट करना। ठीक है, फिर इसको थोड़ा इधर लेना। ठीक है, इजी है, मुश्किल है, लेकिन आप मुझे पता कैसे बनाती है। Ouch. Or just a little bit. Hurt my feelings. अभी एक मैं बनाऊंगी। मेरा सारे फ्राई करने वाले बना लूँ। नहीं, मैं आपको बताती हूँ। नहीं आता बनाना।
ये देखो बन गया। कोना नीचे वाला टाइट बन गया है ना, ऐसे ही होता है ना। नीचे कोना बंद है। नहीं, बंद खुला है। बंद था। ओ माय गुडनेस, इनको यकीन ही नहीं है अपनी बेटी और बहन पे। टाइम टू फ्राई। बोलिए। टाइम टू फ्राई। टाइम टू फ्राई। अपनी बेइज्जती बस हुई। Hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share and subscribe.